हे भगवान, मेरे पास तो कोई चॉपस्टिक ही नहीं है। खाना खाने के लिए तो मैं इसी से चॉपस्टिक बना लूंगी। अरे वाह, कितनी अच्छी है। अब तो मैं इसी से खाना खाऊंगी। अरे बहन, क्या ये चॉपस्टिक है? इससे तो तुम बीमार हो जाओगी। क्या अब भी तुम इससे खाना खाओगी? अरे हाँ, मैं तो इसी से खाना खाऊंगी। अरे ये तो मैं मुझसे गलती से टूट गई। कोई नहीं, मैं तुम्हारे लिए नई बनवा दूंगी। अरे सुनिए जी। ठीक है, मैं रूपा के लिए नई चॉपस्टिक बना दूंगा। अरे साथियों, आप और मैं कल्पना भी नहीं सकते कि दुनिया कितने कंजूस लोग रहते हैं। मतलब कुछ पैसे बचाने के लिए वह अपनी जिंदगी के साथ खेलते हैं। आप तो जानते ही हैं कि कोई भी पुरानी या गली लकड़ी में बहुत सारे कीटाणु होते हैं, और अगर हम इनसे ही खाना खाएंगे तो बहुत खतरनाक बीमारियां हमें आकर पकड़ लेंगी। वो तो अच्छा हुआ कि मेरी पत्नी ने उसकी लकड़ी तोड़ दी, वरना वह तो दोबारा उसी से खाना खाती रहती। अरे भाई, तू कुछ भी कर ले, तुझे लाइक सब्सक्राइब नहीं करेंगे। अरे भाई, ऐसी बात नहीं है। ये अपने आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।